तो अब ये आखिरी एरिया बचा हुआ है जहाँ से ये शुरुआत करना है, और उसके बाद ऊपर में आज थोड़ा सा भिंडी की फसल को हटा करके अब जुताई चल रही थी, जिसके बाद अब उसमें कुछ और लगाएंगे। और अब मैं जा रहा हूँ, ये थोड़ा सा एरिया जो बचा है इसमें कुछ केले के पौधे हो सकता है दबे होंगे, इसको मुझे निकालना है। और कुछ पौधे जो बच गए हैं इनको थोड़ा सा देख करके इनके अंदर भी खाद वगैरह थोड़ा सा डालना है। मैं अपने काम में जा रहा हूँ। करीब बज रहा है दिन के 3 पर सूरज का जो रोशनी है वो काफ़ी कमज़ोर है, क्योंकि अब नवंबर का महीना है। धीरे धीरे सूरज अपना ताकत को कम करता जाएगा और बाद में फिर हमें ठंड का एहसास कराएगा और अपना अहमियत बताएगा।